वेलकम बैक टू माय चैनल। कहता मैं आज मेरी बहन के साथ आया हूँ। कुछ नहीं बोलेगा, कोई कुछ नहीं बोलेगा। ओके क्यों? कुछ नहीं बोलेगा तो कुछ की जगह क्या बोलेगा? हाँ, ये समस्या है रे, क्या बोलने का। भाई साहब जादू। ज्यादा ही ताकत लगा दी। छोड़ो कोई नहीं।